तो क्या होगा अगर इस 1 रुपए वाले शैम्पू को अगर फ्रीजर में बर्फ बनने के लिए रख दिया जाए एंड इसके साथ 2 चीज और ऐड की जाए, जैसे कि रोज वाटर और ये नवरत्न तेल, तो क्या ये बर्फ बन पाएंगे? तो सबसे पहले टेम्परेचर फुल किया फ्रीजर का और फ्रीजर खोला और इसमें मैंने अपनी तीनों चीजों को रख दिया और फ्रीजर बंद करके इसे 24 घंटों के लिए छोड़ दिया। फिर 24 घंटों बाद जब मैंने इन्हें देखा तो ये तो बिल्कुल बर्फ बन चुका था रोज वाटर, और साथ ही जो शैम्पू था वो बर्फ की तरह आवाज कर रहा था। जब इसे काट के देखा तो ये आइस की तरह निकल रहा था और नवरत्न तेल को तो कुछ भी नहीं हुआ, इसलिए सब्सक्राइब कर